मेहंदी वाले ने हमको मेहंदी के नाम पे चूना लगा दिया। सो हाय एवरीवन, वेलकम टू मिनी ब्लॉग डे 7। और सुबह सुबह उठने के बाद रात में मैंने ये मसाले के डब्बे धोए थे, तो सोचा कि चलो पहले इनको लगा दूँ, क्योंकि फिर मुझे मसाले एक एक करके यूज करना पड़ता है और इसको मसाले लगाने के बाद बहुत अच्छा लगता है। और ये इसका ग्लास का ढक्कन है, तो इसको भी मैंने ऑनलाइन लिया था, जो कि बहुत अच्छा है। ऐसे 6-7 पहले महीने लिया था। और आज हम बना रहे थे राहड़ की दाल। तो मेरे यहाँ दाल चावल ही बनते हैं। आज कुछ ज़्यादा ही काम हो गया था, तो कुछ भी मतलब एक्स्ट्रा नहीं बनाया, बस दाल चावल बना करके और फिर पूजा वगैरह करके सीधे मैं निकल गई थी मेहंदी लगाने, क्योंकि वहाँ बहुत भीड़ था। आप देख सकते हो, हम तो मौर्य लोग के अंदर भी नहीं जा पाए, बाहर ही लगाना पड़ा हमको ये। और बाहर में भी बहुत भीड़ था, मतलब गाड़ियाँ तो इतनी जाम हो गई थी ना। और इन्होंने 500 में बस देख लो कैसा मेहंदी लगाया, फिर भी जो भी था अच्छा था। मिलते हैं कल के ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। लाइक